तो भाई अभी मेरे सामने खड़ी है R15 वर्जन 3 और R15 वर्जन 4। वर्जन 4 में लगा हुआ है लियो विंसी का जीपी कोर्सा फुल सिस्टम, जो अपनी वर्जन 3 है इसमें स्टॉक है। तो इन दिस वीडियो दोनों बाइक का आपको एग्जॉस्ट नोट सुनाता हूँ। फर्स्ट आपको V3 का स्टॉक साउंड सुनाता हूँ। तो भाई ये साउंड है V3 का स्टॉक, इसमें कोई छेड़छाड़ नहीं है, काफ़ी स्पोर्टी साउंड है। तो अब बारी है V4 के साउंड की। तो आइडियल कंडीशन पे ही काफ़ी लाउड साउंड है, कंपैरिजन पता चल रहा होगा आपको स्टॉक से। तो भाई कमेंट करके बताना आपको स्टॉक साउंड अच्छी लगी R15 की, या फिर अपना लियो विंसी जीपी कोर्सा वर्जन 4 में जो लगा हुआ है ये साउंड अच्छी लगी।